वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना। आज के वीडियो में हम टॉप 3 फैक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। फैक्ट नंबर 1, ब्लू व्हेल जो कि समुद्र में रहती है, इसकी लंबाई 110 फीट तक हो सकती है और इसका वजन 1,80,000 किलो से भी ज्यादा हो सकती है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया का सबसे छोटा पक्षी जो कि हमिंग बर्ड है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर देना और सबसे जरूरी बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि इस चैनल के नए वीडियोस की नोटिफिकेशन अपलोड होते ही आपको तुरंत आपके मोबाइल में मिल जाए। फैक्ट नंबर 3, जिराफ जो कि हाइट में सबसे ऊंचा जानवर है और जिराफ का वजन 800 किलो तक हो सकता है। आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि जिराफ एक दिन में सिर्फ 5 से 30 मिनट तक ही सोते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।